हम थोड़ा लाइट कलर लगा रहे हैं, हमें अच्छा दिख रहा है। थैंक यू। फर्स्ट होली आप दोनों की कितनी एक्साइटमेंट है, किस तरह सेलिब्रेट करने वाले अंदर जाकर? बहुत सारी एक्साइटमेंट है, सारे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मनाने का सोचा था, वी आर लकी इनफ दैट हम ये कर पा रहे हैं, सारे फ्रेंड्स आने वाले हैं, फैमिलीज भी यहाँ पे। एक्साइटमेंट यू कैन सी, हमारी बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है और होली के लिए मैं हमेशा एक्साइटेड रही हूँ। और जब से विकी और मैं साथ में एक्चुअली आए, तब से होली हैज़ बीन अ सेलिब्रेशन, लाइक बड़ा सेलिब्रेशन। एंड वी आर लकी दैट यू नो वी कुड कॉल एवरीवन, सबको साथ में लाकर आप लोगों के साथ, सबके साथ हमारी पहली होली हम लोग सेलिब्रेट कर सकते हैं। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। होली खेले रघुवीरा यवद में, होली खेले रघुवीरा, मुझे तो यही याद आता है हमेशा, अमित जी डांस करते हुए याद आते हैं, सेम टू सेम। मुझे आता है, मुझे तो बलम पिचकारी और अंग से अंग लगाना सजन हमें ऐसे, आई थिंक दैट्स अ बेस्ट सॉन्ग। हम लोग वैसे भी पूरा का पूरा इंडियन खाते हैं, मुझे और अंकिता को, दोनों को पूरा का इंडियन खाने का शौक है, तो हम लोग गुजिया खाने वाले हैं, जलेबियां बनी हुई है, बहुत अच्छा सा हलवा बना है, अपने हाथों से सब कुछ बनाया है। हाँ, हाथों से। आपके फ्रेंड्स आने वाले, किस तरह से उनके साथ होली खेलने वाले हैं आप दोनों? आई थिंक जैसे खेलनी चाहिए वैसे उनके साथ खेलने वाले हैं। होली हमेशा ही एक ऐसा त्यौहार होता है जो सब लोगों को साथ करता है, मस्ती होती है और इसमें कोई बुरा नहीं मान सकता, तो अगर किसी को बुरा भी लगने वाला है तो वी रियली डोंट केयर। हैप्पी होली गाइस, आप लोग भी अच्छे से होली खेलिए और सेफ होली खेलिए, बहुत गंदी मत करिए और ज्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, पानी का इस्तेमाल। एनवी की रासलीला, आई थिंक अंकिता एंड विक्की की कहानी अब से शुरू हुई थी हमारे शादी से, तो अब वो आ चुकी है एनवी की रासलीला और आई वी होप कि ये हर साल हमारी रासलीला बस बनती रहे, बनती रहे और आप सब आते रहे। थैंक यू। असलम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, आई एम वेरी एक्साइटेड टू मीट माय फ्रेंड्स। हाँ, सो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ दैट सुबह सुबह अभी उठ के आया और लेट नाइट शूट थी, सो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ बिकॉज अंकिता और विक्की बहुत पुराने दोस्त हैं और शादी के बाद उनकी ये पहली होली है, तो आई एम वेरी हैप्पी दैट मैं यहाँ पर आया हूँ और बहुत सारे पुराने दोस्त भी यहाँ पे मिलने वाले हैं, सो आई एम सुपर एक्साइटेड। ये तो मतलब आप लोगों ने ना चेप दिया, यही सवाल मुझे मालूम था पहला पूछने वाले होंगे होली में, ये तो होता है ये सवाल, रंग बरसे। हाँ, ये मैंने 2019 के भी आपने जब आई थी तब आपने यही सवाल पूछा था, 2018 में भी ये पूछा था और 17 में भी ये पूछा था। किसको? खाने को लेके। अच्छा, मेरा ग्रुप को लेके खाने। हाँ, खाने को लेकर भी मेरे को पता नहीं, खाने का इंतजाम किया है? हाँ, अच्छा, इतनी बड़ी पार्टी है, हाँ तो फिर खाना है तो फिर मैं अपना तो काम ही उसी में है, सो यस, खाना पीना जो भी है सब एंजॉय करेंगे। आप देख रहे हैं बहुत होली के दिन मेहनत कर रही हैं, पसीने में लखपत हो रही हैं। हाँ,
और हम दोनों को होली बहुत पसंद है और हम लोग शायद तड़प रहे थे काफ़ी वक्त से होली खेलने के लिए. सब तड़प रहे थे. आई थिंक ये वाली होली सबके लिए बहुत बड़ी है और अनफॉर्चुनेटली वी कुडंट मेक इट टू द वेडिंग ऑल्सो. सो नाउ दैट वी आर हियर वी वांट टू सेलिब्रेट इट विद देम एंड या लुकिंग फॉरवर्ड. कलर्स आर ऑलवेज नाइस यार. I think जाओ और पूरे रंग जाओ. That's how life should be. आप कोरे कागज़ की तरह आते हो और हर रोज़ एक नया पन्ना लिखते हो. वैसे ही होली है तो इसलिए आई थिंक उन्होंने आज का कलर कोड भी वाइट रखा हुआ है. या इट्स इम्पॉर्टेंट ना, तो आपको कलर्स उठ के दिखते हैं. और होली सरप्राइजिंगली इट्स प्लेड एवरीवेयर, नॉट जस्ट इन इंडिया एंड नॉट जस्ट विद इन इंडियंस, विद इन द इंडियन कम्युनिटी. गोरे, Africans, everyone enjoys that. That's the festival, you know, there's, because it's so colorful. People enjoy playing with colors. आप सब लोग को very very happy होली. इस होली आप लोग खूब enjoy कीजिए, खूब colors खेलिए और थोड़ा सा पानी बचाना पर थोड़ा सा एक दूसरे को भिगाना भी. और थोड़ा animals की तरफ यार ध्यान रखिएगा, stray animals को color मत लगाइएगा and otherwise happy होली. Thank you. Okay, hi. Thank you, Rasleela.
और विकी की शादी में हम नहीं आ पाए थे। ये होली हमारे लिए भी बहुत स्पेशल है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो विक्की और अंकिता के लिए हम यहाँ आए हैं। दे आर वेरी ओल्ड फ्रेंड्स ऑफ आर्स, वेरी वेरी हैप्पी फॉर देम एंड आई होप दैट देयर लाइफ स्टेज एज कलरफुल एज दिस होली। या विक्की और अंकिता की पहली होली है तो हम उनके बहुत पुराने दोस्त हैं, बहुत ख़ास दोस्त हैं, तो उनके साथ सेलिब्रेट करना तो बनता है। वैसे भी हम हर साल बहुत सारे त्यौहार जो है एक साथ मनाते हैं और होली उनमें से एक है, तो विश देम अ वेरी हैप्पी होली। उनके साथ साथ हमारे लिए भी ये होली बहुत स्पेशल है। वो क्यों स्पेशल है वो बहुत ही जल्द आपको पता चल जाएगा, बट फॉर नाउ हैप्पी होली टू एवरीवन। हैप्पी होली एवरीवन। कलर्स आर डेफिनेटली, दे ब्रिंग लाइफ टू योर लाइफ आई बिलीव, एंड आई ऑल्सो बिलीव कि होली पे हमें ऑर्गेनिक कलर्स यूज करने चाहिए। सो दैट इज इट, या वी यूज ऑर्गेनिक कलर्स। यार रंग ना हो तो जिंदगी कितनी बेरंग सी हो जाएगी ना, और जरूरी है कि लाल रंग होना ही चाहिए क्योंकि लाल इश्क का रंग है। तो सबके लाइफ में बहुत सारा इश्क, बहुत सारी खुशियाँ और बहुत सारा रंग। हम दोनों की तरफ से आप सभी को वेरी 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 हैप्पी होली, वेरी हैप्पी होली। बहुत बहुत एक्साइटमेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल हैप्पी होली यू गाइस। आई थिंक लास्ट दो साल से सबने इतना मिस किया है ना होली खेलना, और होली आई थिंक बहुत वैसा फेस्टिवल है, फेस्टिवल ऑफ जॉय, और मज़े करने का मन करता है, और दो साल से नहीं हो पा रहा था। एंड व्हाट बेटर, क्योंकि अंकिता और विक्की की फर्स्ट होली है आफ्टर देयर वेडिंग, एंड वी आर सो एक्साइटेड एंड आई एम जस्ट वेटिंग टू गो। आप लोग भी प्लीज़ अपनी होली बहुत अच्छे से सेलिब्रेट कीजिएगा। थैंक यू, एंजॉय, हैप्पी होली। हैप्पी होली। Happy Holi guys! Thank you. Ma'am, please आइए। वो पहचान में भी नहीं आ रहा है। Thank you. नहीं नहीं। मैं विश करके आता हूँ। विश करके आता हूँ। हाँ हाँ। कलर लगा रहे हैं। कलर कलर लगा रहा है। मैडम इतने। याद देखिए, याद देखिए। इतने लोग नहीं बैठे। इतने लोग नहीं बैठे। मैडम। होली है रे, बुरा मत मारो। हाय हाय, आई एम गुड, हैप्पी होली। व्हाई आर यू नॉट इन रंग? या सर, यार उनकी पहली होली, उनकी शादी, उनका मिलना, आई थिंक पिछले 18 साल से मैं अंकिता को जानती हूँ एंड वी बीन फ्रेंड्स एंड इट्स अमेजिंग। आई वाज देयर फॉर देयर वेडिंग एंड यू नो आई एम रियली होपिंग दैट दिस इज आल्सो गोइंग टू बी अ वेरी ग्रैंड इवेंट। और यार स्मार्ट जोड़ी है, और क्या बोलना है, इट्स एज सिंपल एज दैट। एंड इतना प्यार है दोनों के बीच में,
अब हम एक दूसरे को 18 साल से जानते हैं, वी बीन मैरिड, सो या इट्स वेरी सिमिलर सिचुएशन है इन लाइफ. ओह माय गॉड, एक तो दो सालों बाद अभी वी आर एक्चुअली आउट आफ्टर पेंडेमिक वी हैव कम हियर. एंड यार पिछली बार की होली याद ही नहीं है मेरे को, कौन सी याद ही नहीं है. सो आई थिंक ये वाली बहुत ज़्यादा यादगार रहेगी एंड वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू हैविंग अ ग्रेट टाइम हियर. मेरे लिए रेड बिकॉज ज़्यादातर इनके कंपैरिजन में मैं बहुत गुस्से वाली हूँ, लेकिन रेड इज़ ऑल्सो अ सिंबल ऑफ लव, सो दैट इज़ ऑल्सो देयर. एंड येलो इज़ आई थिंक ब्राइटनेस, इट्स फ्रेंडशिप, सो दैट इज़ ऑल्सो अ कलर दैट काइंड ऑफ डिफाइंस अस. या प्लीज विशिंग एवरीवन अ वेरी हैप्पी होली, हैव अ ब्यूटीफुल वंडरफुल फेस्टिवल, एंजॉय. थैंक यू, बाय गाइस. अरे ऐसी नहीं, कोई भी होली बहुत सालों बाद देखने को मिल रही है. तुम लोग रुकोगे नहीं क्या? कितना आवाज दे. अरे अरे देवा राजा, ए अरे भाई, सॉरी सॉरी, सब दोस्त मिल गए. अभी मैं आया हूँ, अभी मैं जाऊँगा उनके साथ होली खेलूंगा और बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैं उनके शादी में, अंकु मेरी बहुत खास है, विकी जीजू भी बहुत खास है और मैं उनके शादी में जा नहीं पाया था, बट आई थिंक ये उनके फर्स्ट होली है तो मेरी भी उनके साथ फर्स्ट होली है. आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड फॉर दैट. अब आप मुझे और सवाल ना पूछिए क्योंकि मैं जाके थोड़ा अभी मेरा तीन पाँच मुझे एक्साइटमेंट है
उनकी नई नई शादी हुई है, सो ऑब्वियसली हम उनको उनकी खुशी में शामिल होना चाहते हैं, इसीलिए आए हैं। एंड अंकिता इज़ वेरी स्वीट हार्ट, सो उसने बहुत प्यार से इनवाइट किया है, तो इसलिए हमें आना ही अरे अभी बहुत टाइम है यार, अभी आप बोले या वी आर वेरी एक्साइटेड और शादी नहीं अटेंड कर पाए थे तो अनफॉर्चुनेटली तो ये तो अटेंड करना ही था और बस ऐसे ही मजे से मनते रहे सारे त्यौहार। थैंक यू गाइस। अपना ही गाना तेरा सूट और कौन सा गाना है तो अभी आया ना, मेरा तो शॉर्ट भी मैच हो रहा है वाइट हाँ बलम पिचकारी जो तूने तूने मुझे मारी फूड को लेकर क्या कुछ बोलना चाहिए, ये तो इनका डिपार्टमेंट है। क्या चीज खाना ऑलरेडी रात नॉनवेज चल रहा है इनका एंड गुजिया ये बहुत ज्यादा मैं पसंद करता हूं। हैप्पी होली भाई, हैप्पी होली, हैप्पी होली। अंकिता इतनी होली खेलती है और उसके साथ एक और शैतान जुड़ गया है। जितनी आप एक्साइटेड सवाल पूछ रही उतनी एक्साइटमेंट है ऊपर जाने की और होली खेलने की। और ऑब्वियसली थोड़ा लेट आए लेकिन वी आर वेरी एक्साइटेड क्योंकि रंगों का त्यौहार है और बीवी साथ में है तो होली खेलना तो बनता है। अभी बादशाह भाई का नया गाना है ना तबाही, तो आज हम तबाही मचाने वाले हैं। थैंक यू सो मच, आपको भी आपकी जल्दी एंजॉय। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस। रंग पर से भीगे चुनर वाली, रंग पर से होली है। भैया ऊपर बहुत तमाशे हो रहे हैं, भैया बहुत ज्यादा कलर्स लग रहे हैं तो फ्रेंड में अब तारा की पहली होली है तो हमने सोचा चलो आज इधर लोगों के साथ ही करा लेते हैं, तो इसलिए मैंने नहीं तो मेरा प्लान था वापस जाने का लेकिन लेकिन तारा तारा हैप्पी होली। थैंक यू मत कर, सॉरी हाल ले बैठ की जनता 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 आराम से जनता। होली काफी दिनों बाद हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। थोड़ा पीछे जाओ, थोड़ा पीछे जाओ, थोड़ा पीछे जाओ। मैंने अपने बेटे के साथ सेलिब्रेट किया, अब अंकिता के साथ करूंगी। उसकी भी पहली होली, इस साल में पहली बार वो सेलिब्रेट कर रहे हैं और अंकिता की शादी के बाद पहली होली है तो होपफुली इट्स द बिगिनिंग ऑफ फर्स्ट। थैंक यू। और शादी की तो मिस किया होली भाई, पीछे देख गिरेगा, पीछे देख आराम से, पीछे गिर जाए। थैंक यू। जी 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 आराम से। आप 2 साल होली को नहीं हमने सेलिब्रेट, हमारे भारतीय संस्कृति की सबसे फेवरेट फेस्टिवल है होली, दिवाली के बाद होली नहीं सेलिब्रेट करना मतलब कि ऐसा लगा कि एक शगुन मिस हो गया, तो अब फाइनली हो रहा है। थैंक यू सो मच।
भाई अरे आप ये वायर तो हरा वाला ऊपर रखा हुआ ऊपर फोटो नको मारू तिला सांगू सेलिब्रिटी तिला काम जरा फोटो बोलतो काय करायला पाहिजे म्हणजे आधी करायला काय पाहिजे अंकित तिवारी अंकित अंकित सर लगाओ मौजूद हैं। हाँ लगाए ना आप कर रहे हो पहले या हम कर ले आप लगाइए ना वो शॉर्ट्स मिलेंगे कुछ हमको तो हाँ जी हाँ जी सिर्फ टीका लगा हाँ टीका लगा दीजिए चलिए एक काम करते हैं मैं टीका लगाता हूँ ऐसे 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 वो थोड़ा यहाँ पे कुछ बनता है ना हाँ ब्लैक में लगा लो कोई बात हैप्पी होली थैंक यू सो गुड टू सी यू थैंक यू सो मच मुंह में मत घुसड़ पाए नीचे रख सो गुड टू सी यू हैप्पी होली इस बार होली अलग कैसे खास क्यों इस बार यू नो नए दोस्त बने हैं और जो अंकिता और विक्की की पार्टी में हम लोग आए हैं इससे पहले मेरा बर्थडे था वो लोग आए थे हम आए हैं आगे और ऐसी पार्टियाँ होंगी हम लोग सब साथ में सेलिब्रेट करेंगे तो अलग इस वजह से है कि एक तो मेरी वाइफ मेरे साथ है पर्टिकुलर इस शो पे जो शो हम लोग कर रहे हैं साथ में और कपल्स प्लस मैं आपको सच सच बताऊँगा कि मोस्टली होली मेरी मैं मेरे शहर कानपुर में मैं चला जाता था वहाँ पे होती थी आई थिंक ये पहली होली है जिसमें हम दोनों लोग कहीं बाहर यहाँ बॉम्बे में आए हैं तो ये स्पेशल है हर लिहाज से ये स्पेशल है आप क्या कहना चाहेंगी मुझे भी मेरे लिए भी स्पेशल है क्योंकि हम लोग जनरली होली खेलते नहीं हैं तो ये फर्स्ट टाइम है हम लोग बाहर निकले हैं और बहुत इन्जॉय कर रहे हैं अंकिता विक्की ने हम लोग को इन्वाइट किया है तो ऑब्वियसली स्पेशल है क्योंकि सब स्मार्ट जोड़ी के कपल्स हैं एक अलग मूड रहेगा माहौल रहेगा तो नए दोस्त अच्छी शो के बाद में बड़ी बड़ी प्रशंसा हो रही है खास करके आपकी ईमानदारी की आप दोनों की केमिस्ट्री की ऑफ स्क्रीन जो निजी जिंदगी में उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे देखिए ऐसा है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कभी कभी आप बोल देते हो तो आप दिल हल्का हो जाता है तो अभी हम लोग बहुत रिलैक्स और बहुत हल्के फील कर रहे हैं और बहुत मज़ा आ रहा है और यू नो जितने भी और कपल्स की अगर मैं बात करूं तो सबका बहुत सपोर्ट है एक दूसरे को लेके देखिए एक कोई भी शो ऐसा होता है तो उसमें विनर तो एक ही होता है लेकिन मुझे लगता है यहाँ से सब जो जीत के जाने वाले हैं वो प्यार आपसी प्यार फ्रेंडशिप और विक्की तो मतलब जान बन गया मेरी सो होली का दिन है कोई गाना अब आप बोल दो ना यार नहीं नहीं बोल इनको भी बोलने दो ना रंग के मायने हैं यू नो जिस तरह से मूड होता है उस तरह से रंग भी होते हैं कलर होता है कभी कभी हम उदास होते हैं कभी कभी खुश होते हैं कभी कभी पार्टी करने के मूड में होते हैं कभी कभी अकेले बैठने के मूड में होते हैं तो कलर्स भी ऐसे हैं हर कलर अपने एक मूड को अपने एक मायने रखता है मायने रखता है जिंदगी में कलर नहीं है तो कोई मतलब आपने जो पहना हुआ है कलरफुल ये मायने रखता है ये बता रहा है कि आज का दिन होली है और आप भी बहुत खुश हैं आखिरी सवाल जब आप होली की बात करते हैं होली में आप क्योंकि आप सिंगर हैं और म्यूजिक
जुड़े हुए हैं, आपके जहन में पहला गाना कौन सा आता है और जो आता है इफिकन हमें मैं आता अगर आप गुनगुना दें, अगर अगर कोई गाना आपके जहन में होली के वक्त आता है तो कौन सा आता है? मैंने अभी कुछ देर पहले गुनगुनाया था, मेरा मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये गुनगुनाए कुछ। अरे मुझे होली का गाना बेसिकली कोई आता नहीं है। रंग बर से भीगे चुनर वाली, रंग बर से, ओ रंग बर से भीगे चुनर वाली, रंग बर से। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। यार दोस्त मैं थैंक यू सो मच। होली में सिर्फ एक ही चीज़ खास है, दो साल से कोविड था, कुछ भी नहीं हुआ। दिस इज द फर्स्ट टाइम जब हम सब लोग ऐसे सोशली मिलके मना रहे हैं। सो हैव अ लवली एंड अ सेफ होली एवरीबॉडी। कौन सा गाना याद आता है आज होली की बात करता हूं यार? एक आप गले लग जाओ यार मेरे, आप हैप्पी होली। आई लव व्हाट यू डूइंग, कमाल का काम करते हो आप सर। आपका आपके लिए रंग बरसे भीगे चुनरवा, थैंक यू।